जी हाँ दोस्तों, आरआरबी ग्रुप डी रिजल्ट की तारीख हुई तय। कब रिजल्ट आएगा मैं पूरा वीडियो के माध्यम से बता पाऊंगा। आज की खबर निकल के आ रही है, इंडियन एक्सप्रेस की खबर है दोस्तों। मैं आपको बताऊंगा। यहाँ देख सकते हैं दोस्तों कि परिणाम कब होगा घोषित है। आरआरबी ग्रुप डी परिणाम 2018-19 फरवरी अंत तक घोषित किया जाएगा। रेलवे ग्रुप डी रिजल्ट 2018-19 दिनांक बोर्ड के चुनाव आयोग की आचार संहिता का हवाला देते हुए मार्च से जारी किया जाएगा। बोर्ड भर्ती ने 28 फरवरी 2019 को आगे ग्रुप डी की परीक्षाओं का परिणाम घोषित करने में देरी नहीं कर सकता, ऐसा कहना है। इंडियन एक्सप्रेस की खबर है, आज की खबर निकल के आ रही है। तारीख देख सकते हैं, तारीख 21 फरवरी है 2019। समय है 2:24 की खबर है दोस्तों। आप देख पाओगे, पूरी खबर पढ़ेंगे हमारे इस वीडियो के माध्यम से। देखिए दोस्तों, आरआरबी रेलवे ग्रुप डी 2019 की जो है दिनांक रेलवे भर्ती बोर्ड द्वारा ग्रुप डी भर्ती परीक्षा के परिणाम फरवरी के अंत तक घोषित करेगा। बोर्ड के नवीनतम संचार के अनुसार आरआरबी समूह ग्रुप डी की परिणामों की घोषणा 27 फरवरी से 28 फरवरी तक करेगा। डेट डिसाइडेड हो चुकी है। इससे पहले बताया था उन्होंने कि 15 से 16 फरवरी को यहाँ पे डेट डिसाइड कर दी थी, लेकिन अब डेट बढ़ा दी गई दोस्तों। 27 से 28 फरवरी कर दी है। हालांकि बोर्ड के एक अधिकारी ने पहले उल्लेख किया था कि ग्रुप डी परीक्षा के परिणाम मार्च में घोषित किए जाएंगे, लेकिन अब क्षेत्रीय बोर्डों के अधिकारियों ने ग्रुप डी के परिणाम को 28 फरवरी तक, यहाँ पर देख पाओगे दोस्तों, 28 फरवरी तक घोषित किए जाने और आरआरबी ने चुनाव आयोग की आचार संहिता का हवाला दिया है। मार्च से जारी किया जाएगा। बोर्ड ने उस समय भर्ती परीक्षाओं के परिणाम घोषित नहीं कर सकता। उनका कहना है कि यदि हम मार्च में इसको लेकर चलते हैं, यदि ऐसा सोचते हैं कि ये जो परिणाम है वो मार्च में घोषित करेंगे, तो बिल्कुल मार्च में क्या रहेगा दोस्तों, लोकसभा के चुनाव आ जाएंगे। और जब मार्च में इतना लंबा चला जाएगा तो हो सकता है कि ये परीक्षा परिणाम तय ना हो पाए, और आचार संहिता लगने के बाद दोस्तों ये परिणाम चुनाव के बाद, तो मतलब 2-3 महीने के लिए फिर आपका जो परिणाम है वो वहाँ पर चला जाएगा दोस्तों। तो साफ साफ कहना है कि जो परिणाम होंगे वो 28 से 29 फरवरी तक घोषित किए जाएंगे। ज़्यादा इंतजार आपको नहीं करना पड़ेगा दोस्तों। तो यहाँ आप देख सकते हो, इंडियन एक्सप्रेस की खबर है कि इनका कहना है साफ साफ कि 27 से 28 फरवरी तक यहाँ पर जो है परिणाम घोषित कर दिए जाएंगे और परिणाम आपको प्राप्त हो जाएंगे। यदि ये सोचते हैं कि मार्च में परिणाम घोषित करना है दोस्तों, तो मार्च में क्या होगा, आचार संहिता लग जाएगी। और आचार संहिता लगने के बाद कोई भी ना तो परिणाम घोषित होते हैं, ना कोई भी वैकेंसी का नोटिफिकेशन आता है। तो इस वजह से इनका कहना है कि 27 से 28 फरवरी तक आपको जो है परिणाम घोषित कर दिए जाएंगे। विभिन्न वेबसाइटों, विभिन्न बोर्डों का यहाँ पे कहना, क्षेत्रीय बोर्डों का, कि ग्रुप डी का जो परिणाम है वो 28 फरवरी तक घोषित किया जाएगा। आगे इनका कहना है इसी के संबंध में दोस्तों कि जो परीक्षाएं हैं वो लगातार उनका समय जो है निकलता जा रहा है। रेलवे भर्ती बोर्ड ने परिणाम 27 फरवरी और 28 फरवरी की मध्य रात्रि में सभी क्षेत्रीय आधारित वेबसाइटों पर जारी किया जाएगा, अधिकारियों ने कहना है। ऐसा अधिकारियों का कहना है कि जो परिणाम रहेगा 27 से 28 फरवरी को घोषित किया जाएगा। और सभी विभिन्न वेबसाइट पर 27-28 फरवरी को आप विजिट करते रहिए। आपने जिस भी जोन से फॉर्म भरा हुआ है आप उस जोन से जाइए और वेबसाइट पर बिल्कुल चेक करते रहिए लगातार, क्योंकि जो परिणाम है वो आपको तब पता चल पाएगा जब आप वेबसाइट पर लगातार विजिट करते रहोगे, देखते रहोगे दोस्तों। तो बिल्कुल इनका कहना है कि 27 से 28 फरवरी तक का आपको इंतजार करना पड़ेगा और जो है परिणाम घोषित कर दिया जाएगा दोस्तों। आगे क्या कहना है और जानकारी और देख लेते हैं। थोड़ी बहुत जानकारी इन्होंने और नीचे दी हुई है कि न्यू वैकेंसी के बारे में उन्होंने कुछ बताया है कि अभी जो वैकेंसी आने वाली है 1.1 करोड़, मतलब इसी के संबंध में उन्होंने बताया है कि नई वैकेंसी और रेलवे में आने वाली है। उसकी जानकारी मैं आपको अगले वीडियो में दे दूंगा कि कब तक आने वाली हैं, कैसा क्या रहेगा। तो यहाँ और कुछ दी है उन्होंने कि 62,907 पदों पर भरने के लिए सितंबर से दिसंबर तक आयोजित की गई परीक्षाओं में 1.1 करोड़ से अधिक उम्मीदवार उपस्थित हुए थे। विशेषज्ञों के अनुसार लिखित परीक्षा में एक कट ऑफ अधिक रहने की उम्मीद है। देखो दोस्तों, इनका कहना है कि कट ऑफ अधिक रहने की उम्मीद है। अनारक्षित क्षेत्र के उम्मीदवार लगभग 65 से जो है 75 होने की उम्मीद कर सकते हैं, जबकि अनारक्षित जिनको आरक्षण नहीं है, अनरिजर्व श्रेणी के उम्मीदवार को कट ऑफ 60 से अधिक होने की संभावना व्यक्त की जा रही है। तो इन्होंने कट ऑफ के बारे में भी बता दिया है कि जिन लोग को रिजर्वेशन प्राप्त है, जिन लोग कट ऑफ के अंतर्गत आते हैं, मतलब जो लोग रिजर्व, जिनको कोटा प्राप्त होता है, जिनको आरक्षण प्राप्त होता है, उनको 65 से यहाँ, जबकि आरक्षित वर्गों के लिए जो 60% है, जिन लोग के लिए रिजर्वेशन कम प्राप्त है तो उनको 60 से 65 अंकों तक लाने की संभावना यहाँ भी इनकी व्यक्त की जा रही है इंडियन एक्सप्रेस के माध्यम से, कि आप यदि इतने नंबर ले आते हो तो आप जरूर सिलेक्टेड हो। आगे इन्होंने कुछ और कहा है इनके संबंध में जो नई वैकेंसी आने वाली है। और यहाँ देख सकते हैं कि आरआरबी ग्रुप डी परिणाम पीईटी मापदंड। अब इन्होंने बताया है कि आपका जो फिजिकल होगा उसके संबंध में क्या महत्वपूर्ण जानकारी दी है, देखते पाएंगे यहाँ पर।
पुरुष उम्मीदवारों का वजन कम करने के बिना एक मौका 2 मिनट में 100 मीटर दौड़ी के लिए 35 किलोग्राम वजन उठाने और उठाने के सक्षम होना चाहिए। तो यहाँ पुरुषों के लिए फिजिकल के लिए बताया कि पुरुष को क्या करना चाहिए, उम्मीदवारों को वजन कम करने के लिए मौका 200 मीटर दौड़ना पड़ेगा आपको 25 किलोग्राम का वजन लेकर। समय को इन्होंने कितना समय बताया वो दोस्तों समय के संबंध में नहीं बताया कि 4 मिनट का समय 2 मिनट में दौड़ना है आपको 100 मीटर। नीचे उन्होंने 4 मिनट और 15 सेकंड में 1000 मीटर को कुल जो दूरी है उनको तय करना पड़ेगा पुरुषों को। महिलाओं के लिए उन्होंने बताया है कि उम्मीदवारों को 2 मिनट में 100 मीटर की दूरी और 20 किलोग्राम वजन उठाने के सक्षम होना चाहिए। बिना वजन कम किए उन्हें 5 मिनट और 40 सेकंड में 1000 मीटर तक दौड़ना होगा। तो यहाँ पे उन्होंने फिजिकल के बारे में भी बता दिया है। अब उत्तर कुंजी के बारे में उन्होंने कुछ जानकारी और दी है। आरआरबी एप्लीकेशन जो है आरआरबी एएलपी टेक्नीशियन उत्तर कुंजी और सीबीटी 2 जारी किया जाए। तो उम्मीदवार जो पीईटी को साफ करते हुए वे दस्तावेज सत्यापन दौर से गुजरेंगे। जिस दस्तावेज को बोर्ड ने सक्षम प्रस्तुत करने की आवश्यकता है उसमें 10वीं जो एसएससी है में एडमिट कार्ड और आवेदन की लिखित जो रहेंगे उल्लिखित सभी परीक्षाओं की मार्कशीट एड्रेस प्रूफ शामिल किया जाएगा। मतदाता की आईडी कार्ड विवरण और आधार कार्ड और अन्य आवश्यक दस्तावेज उल्लेख किए जाएंगे और रेलवे भर्ती बोर्ड ने ऐसा कहा है। तो यदि आप पुलिस वेरिफिकेशन के लिए जाते हैं तो आपको ये सब चीज़ें ज़रूरी हैं। इस बीच रेलवे भर्ती बोर्ड ने आरआरबी में 23 फरवरी 2019 को रोजगार समाचार में 1.1 लाख रिक्तियां की विज्ञापन दिया है। उन्होंने कहा है कि जल्द से जल्द 1.3 करोड़ जो है लाख और भर्ती आने वाली हैं। रिक्तियों के एक स्तर से 1 लाख पदों और गैर तकनीकी लोकप्रिय श्रेणियों में एनटीपीसी में 30,000 पदों के लिए होगी। आरआरबी ने भुवनेश्वर के अध्यक्ष सुबेश सरकार ने कहा है कि भर्ती अधिसूचना 23 फरवरी में रोजगार समाचार में आएगी। उन्होंने कहा कि ये जो जानकारी है 23 फरवरी तक आपके जो रहेगी जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगी। उसी के लिए अधिसूचना 28 फरवरी को आधिकारिक आरबीआई वेबसाइटों पर आ जाएगा। और भारतीय रेलवे में गैर तकनीशियन लोकप्रिय श्रेणियां एनटीपीसी के पदों के लिए काम करने में इच्छुक उम्मीदवारों की उसी तिथि के आवेदन कर सकते हैं। भर्ती प्रक्रिया में ग्रुप डी के पदों के लिए समान होगा, जिसमें शारीरिक धीरज परीक्षण और फिजिकल शारीरिक माप परीक्षा, फिजिकल दस्तावेज मतलब वेरिफिकेशन जो रहेगा, डॉक्यूमेंट्स सत्यापन के बाद कंप्यूटर आधारित परीक्षा आपकी ली जाएगी। तो इसके लिए उन्होंने बताया हुआ है, आगे और जानकारी भी दी है कि इसलिए आप इनकी जानकारी ज़्यादा लेना चाहते हो तो यहाँ क्लिक करके आप देख सकते हो, जानकारी प्राप्त कर सकते हो दोस्तों। तो ये रहा आज की जानकारी। 28 फरवरी को ही रिजल्ट घोषित किया जाएगा। खुशखबरी तो ये दोस्तों इन्होंने बताया कि 28 फरवरी को ही रिजल्ट घोषित किया जाएगा और 28 फरवरी को जो दोस्तों एक नया नोटिफिकेशन डल जाएगा जो न्यू भर्ती का। तो न्यू भर्ती कब आएंगी इसके संबंध में भी नया नोटिफिकेशन डल जाएगा दोस्तों। तो आप देख पाओगे जैसा भी जो भी रहेगा मैं आपको सबसे पहले अपने इस चैनल के माध्यम से ला पाऊंगा दोस्तों। तो नीचे देकर रेड कलर के बटन को जरूर दबा दीजिए यदि आप जा रहे हैं और वीडियो अच्छा लगा हो तो जी दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। उम्मीद है 28 फरवरी से पहले तक रिजल्ट आ जाएगा और नई जो जॉब रहेगी उसका भी नोटिफिकेशन वो जल्दी से जल्द आपके सामने प्रोवाइड करा देंगे। चलिए दोस्तों, तो इस वीडियो में इतना ही और आगे भी हम इसी प्रकार की आपके लिए खबर लाते रहेंगे दोस्तों। जय हिंद दोस्तों, जय भारत।